वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। तो व्यूअर्स, आज हम हाज़िर हुए हैं एक नई रेसिपी के साथ। आज हम आपसे शेयर करने जा रहे हैं माश की दाल की रेसिपी, वो भी रेस्टोरेंट स्टाइल में। तो आएँ जी, अब आपको दिखाएंगे कि रेस्टोरेंट स्टाइल में माश की दाल कैसे बनती है। तो माश की दाल बनाने से पहले हमने ये माश की दाल ये बर्तन में ऐड कर दी है। बर्तन में ऐड करने के बाद उसके बाद हम बीच में पानी, ये देखें हमने ये दाल में पानी डाल दिए। ठीक है, ये देखें जी, ये देखें जी। ठीक है व्यूअर्स, ये पानी ऐड करने के बाद तकरीबन आधे घंटे तक इसको भिगो के रखना है। ठीक है, ताकि दाल जो है ना थोड़ी सी नरम हो जाए। ठीक है जी। तकरीबन 1.5 लीटर हमने पानी ऐड किया है। पानी ऐड करने के बाद अभी हम इसमें जो दाल हम लोगों ने भिगो के रखी हुई थी तकरीबन आधे घंटे के लिए, वो दाल इसमें हम शामिल कर देंगे। ठीक है व्यूअर, जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमारा जो पानी है वो बॉयल होने पे आ गया है, शुरू हो गया बॉयल होना। अभी हम इसमें ऐड करेंगे माश की दाल। ठीक है, ये देखें जी, अभी इसमें हम माश की दाल ऐड कर रहे हैं। ठीक है, अब ठीक है व्यूअर्स, ये देखें जी, दाल हमने ऐड कर दी है इस पानी में। तो व्यूअर्स, जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने दाल को 5 से 7 मिनट तक बॉयल करना है। ठीक है, ठीक है, और दाल हमारी जो है बॉयल होने वाली है। और दाल बॉयल होने के बाद अभी इसको हम तड़का लगाएंगे और आपके साथ जो इसकी जो मसाले जो इसमें शामिल होंगे वो भी इसका आपके साथ शेयर करेंगे। ठीक है, और दाल को पूरा मुकम्मल नहीं गलाना है। ठीक है, आपको दाल के जो दाने हैं वो बिल्कुल साबुत छोड़ने हैं। ठीक है, ताकि दाल अच्छे से बन जाए। ये देखें जी, दाल को हमने गलाना नहीं है। ठीक है, जितने अच्छे दाने होंगे दाल के, माश की दाल के, उतना ही आपको खाने में मज़ा आएगा। ठीक है, थोड़ा सा नमक ऐड कर लेंगे। ठीक है, तकरीबन 1 टीस्पून हमने इसमें नमक ऐड किया। ठीक है जी, ताकि दाल में नमक लग जाए। ठीक है जी। वैसे आपको शुरू में नोट करना है कि हमने दाल में 1 टीस्पून नमक ऐड किया। ठीक है, बाकी जो नमक रह जाएगा उसको हम ग्रेवी में ऐड करेंगे। ठीक है, जब हम ग्रेवी बनाएंगे तो उसमें नमक ऐड करेंगे। ठीक है जी। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारी जो दाल है वो रेडी हो चुकी है। तकरीबन 5 से 10 मिनट हमारे पास हो गए हैं। ठीक है, देखें जी कैसी प्यारी और दानेदार दाल है हमारे पास। ठीक है जी, ये देखें, इस तरह से आपको दाल गला लेनी है। और अब इसके जो पानी है वो पानी हम निकाल देंगे। और अभी जो नेक्स्ट प्रोसेस है हमारा वो है ग्रेवी बनाना। ठीक है, और जो ग्रेवी हम बनाएंगे जो उसमें जो मसाले जात जो शामिल होंगे आपसे शेयर करेंगे। ठीक है, तो आए जी, इससे भी हम पानी निकाल देते हैं। ठीक है जी, हमारी जो दाल है वो रेडी हो चुकी है। अभी इससे जो पानी है वो सारा पानी हम इससे निकाल देंगे। ठीक है जी, ये देखें, हमारी जो दाल है वो बॉयल हो चुकी है। और जो हमारा जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो है ग्रेवी का। ठीक है, तो अभी हम ग्रेवी बनाने के लिए सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे कुकिंग ऑयल। तकरीबन 1 कप इसमें हम कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे। कुकिंग ऑयल ऐड करने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे प्याज। ठीक है जी, तकरीबन 2 अदद इसमें हमने प्याज ऐड किए हैं। ठीक है, हमने प्याज ऐड कर दिए। इसमें प्याज ऐड करने के बाद इसको हम थोड़ा सा लाइट ब्राउन करेंगे। ये देखें, तकरीबन मीडियम आंच पे इसको हम तकरीबन लाइट ब्राउन करेंगे प्याज को। ये देखें, दाल है। ठीक है जी, ये देखें, ये दानेदार दाल है। ठीक है, हमारा जो प्याज है वो लाइट ब्राउन हो चुका है। अभी इसमें हम ऐड करेंगे 1 टेबल स्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट। ठीक है जी, ये देखें, ये देखें। अभी इसमें हम ऐड करेंगे टमाटर। ठीक है, टमाटर ऐड करो। तकरीबन इसमें हमने 4 अदद टमाटर ऐड किए। टमाटर ऐड करने के बाद इनको अच्छी तरह से भून लेना है ताकि इसकी ग्रेवी बन जाए मज़ेदार। टमाटर ऐड करने के बाद इसमें हमने ऐड करने हैं मसाले। जैसे कि आप देख सकते हैं मसाले में हमारे पास है
हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून नमक और 1 टीस्पून हमारे पास जीरा पाउडर धनिया पाउडर है और 1 टीस्पून हमारे पास लाल मिर्च पाउडर है और 1 टीस्पून हमारे पास कुटी हुई काली मिर्च है और 1 टीस्पून हमारे पास कसूरी मेथी है। अभी सारी चीज़ें तमाम चीज़ें इसमें शामिल कर देंगे ग्रेवी बनाने के लिए। व्यूअर्स जो हमने मसाले ऐड किए हैं इसकी बहुत प्यारी खुशबू आ रही है, आपको मैं बता नहीं सकता, माशाल्लाह बहुत प्यारी खुशबू आ रही है इसकी। और इन मसालों को अच्छी तरह से हमने भून लेना है, ठीक है, ग्रेवी में। माशाल्लाह बहुत प्यारी खुशबू आ रही है। प्लीज़ आप भी घर में ट्राई करें इस रेसिपी को और हमें कमेंट में बताएं कि किस तरह बनी है। टमाटर गलाने के लिए इसके ऊपर हम ढकना ढक देंगे, ठीक है, ये देखें जी, ताकि टमाटर अच्छी तरह से गल जाएँ। हमारे जो टमाटर हैं वो अच्छी तरह से गल चुके हैं, ये देखें जी माशाल्लाह। हमारी जो ग्रेवी है वो तैयार होने पे आई हुई है। बस इसमें हमें ग्रेवी बनने के बाद अभी इसमें हम जो हमने दाल जो बॉयल की थी वो इसमें ऐड कर देंगे, ठीक है। ये देखें जी माशाल्लाह दाल, ये देखें अच्छी तरह से हमने इसको मिक्स, ठीक है व्यूअर्स। अभी हमने इसमें दाल ऐड कर दी है। जो हमने दाल जो बॉयल की थी 10 मिनट, जो हमने जो दाल जो बॉयल की थी उसको हमने ग्रेवी में ऐड कर दिया है और इसको अभी हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे, ठीक है। ये देखें माशाल्लाह बहुत प्यारी खुशबू आ रही है। प्लीज़ आप भी घर पे ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट सेक्शन में बताएंगे किस तरह से बनी ये दाल, ठीक है व्यूअर्स। ये देखें जी ये दाल मिक्स हो रही है, दाल को अच्छी तरीके से फ्राई करना है, ठीक है जी। ठीक है व्यूअर्स, दाल फ्राई करने के बाद इसमें हमने तकरीबन 4 से 5 अदद हरी मिर्चें ऐड की हैं, ठीक है। और इसको अच्छी तरीके से माशाल्लाह बहुत प्यारी खुशबू आ रही है। हमारी दाल रेडी हो चुकी और ठीक है। अभी इसमें हम गरम मसाला ऐड करेंगे, तकरीबन 1 टीस्पून हमने इसमें गरम मसाला ऐड किया, ठीक है। अभी गरम मसाला ऐड करने के बाद इसको मिक्स कर देंगे। व्यूअर्स माशाल्लाह बहुत प्यारी खुशबू आ रही है। प्लीज़ आप भी घर पे ट्राई करें और हमें कमेंट सेक्शन में बताएं कि माश की दाल कैसे बनी है, ठीक है जी, ताकि हम आपके लिए आपकी खिदमत में और अच्छी अच्छी मज़ीद रेसिपियाँ लेके आएँ। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें जी, प्लीज़ हमें सपोर्ट करें। ये धनिया हमने ऐड करनी है गार्निशिंग के लिए, ठीक है। माशाल्लाह बहुत प्यारी खुशबू आ रही है, ठीक है। तो व्यूअर्स जैसा कि आप देख सकते हैं कि फाइनली हमारी जो दाल है, माश की दाल हमारी रेडी हो चुकी है। ये देखें जी माशाल्लाह बहुत प्यारी खुशबू आ रही है। अभी इसको हम सर्व करेंगे प्लेट में। ये देखें जी अभी सर्विंग हो रही है हमारी, ये देखें जी प्लेट में सर्विंग हो रही है माशाल्लाह से, ठीक है जी। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में दाल हमने बनाई है। आप भी घर पर ट्राई करें और हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ कि दाल कैसे बनी है, ठीक है। माशाल्लाह बहुत प्यारी खूबसूरत दाल बनी है जी। देख सकते हैं कि हमारी जो रेस्टोरेंट स्टाइल की जो माश की दाल है वो बिल्कुल तैयार हो चुकी है और अभी इसको हम टेस्ट करके बताएंगे कि ये दाल कैसी बनी है। और चलें जी आएँ इसको टेस्ट करते हैं। आप इसको चपाती के साथ, ताफ्तान के साथ और नान के साथ भी तनावल फरमा सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसको अभी रोटी के साथ, नान के साथ इसको मैं अभी टेस्ट करूँगा और आपको बताऊँगा तो कैसी है, ठीक है, कैसे किस तरह बनी है, ठीक है जी। ये देखें जी माशाल्लाह, ठीक है, कितना खूबसूरत जायका है इसका, खुशबू भी बहुत प्यारी आ रही है, ठीक है। इसको भी हम टेस्ट करके बताएंगे कि कैसी बनी है, ठीक है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें जी ब्रो माशाल्लाह व्यूअर्स, अल्हम्दुलिल्लाह दाल हमारी बहुत प्यारी बनी है। मैं कह नहीं सकता आपसे, आप भी प्लीज़ घर पे ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट में बताएं कि दाल कैसी बनी है। अगर आप दाल इस तरीके से अगर आप बनाएंगे ना रेस्टोरेंट स्टाइल में, आपकी दाल ज़रूर बनेगी। और आप प्लीज़ ये रेसिपी ज़रूर घर पर ट्राई करें और फिर हमें बताएँगे रेसिपी कैसी बनी है, ठीक है जी। ओके, ये अगर दाल आप ट्राई करेंगे घर पर तो आप रेस्टोरेंट जाना भूल जाएँगे, ठीक है। ये दाल आप प्लीज़ घर पर ट्राई करें। अगर आपको मज़ा ना आया तो आप
फिर बोलें मुझे, ठीक है। और प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्लीज़ लाजमी प्रेस करें ताकि हमारी तमाम आने वाली वीडियो आपके को मिलती रहें, ठीक है जी। शुक्रिया, थैंक यू सो मच।